तो देखिए बिगट जादू 1050 एक मॉडल आया हुआ है। इसमें प्रॉब्लम देखिए क्या है। सबसे पहले करते हैं SMPS ऑन। ठीक है, लॉन्ग बीप ऑफ हो चुका है। अभी देखते हैं, देखिए बैकअप आके हमिंग साउंड कर रहा है। ठीक है, हमिंग नॉइज आ रहा है तो मतलब गेट में कुछ प्रॉब्लम होगा। सबसे पहले हमको रीडिंग ही चेक करना पड़ेगा इसमें। तो मीटर का करते हैं डायोड मोड में। ठीक है, और डायोड का रीडिंग मॉसफेट का रीडिंग चेक कर लेते हैं 444। ये आपका नेगेटिव साइड होगा, 1518 आ रहा है। इस तरफ भी देख लेते हैं, सेम है, ओके है इस तरफ नेगेटिव साइड हमारा। और पॉजिटिव साइड देख लेते हैं एक बार, 47 447 630 1 इसमें देखिए, और 621। तो लगाते हैं SMPS। ऑन हुआ। और अभी हम लोग इसमें गेट वगैरह चेक कर लेंगे एक बार, क्या रीडिंग है गेट का, किस तरफ कितना आ रहा है। आपको अगर दिखाई दे रहा है देखिए। ठीक है, तो सबसे कर लेते हैं ऑन। तो देखिए नेगेटिव साइड में गेट आ रहा है कि नहीं, देखिए एक बार। देखिए आके चला जा रहा है, कितना वोल्ट आ रहा है देखिए, 5 वोल्ट आके चला जा रहा है। देखिए इस तरफ भी देख लेते हैं। देखिए 4 वोल्ट आके चला जा रहा है। तो पॉजिटिव गेट में देख लेते हैं हम लोग क्या है, 8 वोल्ट है, 9 वोल्ट है। ऑन करने के बाद देखते हैं 0 0 0 0 आ रहा है। और सोर्स में देखते हैं 7 8 वोल्ट है। तो गेट में प्रॉब्लम है। सबसे पहले हम लोग इसका जो गेट IC है उसको बदल लेते हैं, और बाकी रेजिस्टेंस वगैरह हम लोग इसका चेक कर लेंगे। अच्छा होगा अगर आप इसमें अच्छा पेस्ट यूज़ करें तो हम इसमें ये पेस्ट यूज़ कर रहे हैं। देखिए ओपन हो चुका है IC। तो देखिए इस तरफ होगा IC पहला पिन। तो अभी सोल्डरिंग कर लेंगे। तो देखिए सोल्डरिंग पूरा अच्छे तरीके से हो चुका है। दोनों तरफ देख लीजिए, बिल्कुल हो चुका है सोल्डरिंग। तो क्लीन भी कर लेंगे हम लोग एक बार। तो अभी देखते हैं क्या होता है, अभी क्या रिजल्ट है इसका। क्योंकि मॉसफेट का रीडिंग आपका सही है और रेजिस्टेंस वगैरह हम चेक कर लिए, ओके है। और प्रॉब्लम अगर होगा तो गेट IC में होगा। पर क्योंकि माइक्रो कंट्रोलर से जब गेट आएगा तब जाके होगा। अगर गेट IC लगाने से हो जाएगा तो ओके है, नहीं तो उसका माइक्रो कंट्रोलर ख़राब है। तो फिर भी हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं इसका गेट का क्या रिजल्ट है। ठीक, तो देखिए अभी चेक कर लेते हैं हम लोग। इसमें फॉल्ट देखिए क्या है, गेट IC का ही फॉल्ट था मेरे हिसाब से। क्योंकि पहले इसमें रीडिंग देखिए कितना आ रहा है, 10 वोल्ट आ रहा है। ऑन होने के बाद देखिए 9 वोल्ट में चला चुका है। और इस तरफ देखिए सोर्स में, ठीक है, सोर्स में आपका कितना है, 9 वोल्ट। जब ऑन होगा साथों साथ आपका 6 वोल्ट होना पड़ेगा। देखिए 6 वोल्ट हो जाएगा। देखिए 6 वोल्ट हो चुका है। तो हम लोग इस तरफ भी देख लेते हैं, सोर्स में पॉजिटिव साइड देखिए 6 वोल्ट हो चुका है। तो हम लोग पॉजिटिव से सही है। नेगेटिव साइड देख लेते हैं, ओके है 6 वोल्ट। देखिए 6 वोल्ट आएगा, देखिए 6.5 आ चुका है। और इस तरफ भी देख लेते हैं एक बार, 6.49। तो बिल्कुल ओके है। तो हम लोग अभी सेट में इसमें डाल के आपको चेक करा देते हैं। तो देखिए अभी फिटिंग हो चुका है। करते हैं DC ऑन। लॉन्ग बीप आएगा, देखिए लॉन्ग बीप आ चुका है। चलिए कैमरा क्लियर नहीं है, देखिए लॉन्ग बीप आ चुका। अभी करते हैं ऑन इसको। देखिए आपका आउटपुट भी आ चुका है। तो हम इसका मेन प्लग डाल देते हैं, नहीं तो आपका बल्ब नहीं आएगा। देखिए आउटपुट भी बिल्कुल ओके है। जब हमिंग नॉइज आ रहा था, अभी कुछ नहीं है, आउटपुट हो चुका है। तो मेन देते हैं हम लोग। देखिए 200 वोल्ट दे चुका हूँ, मेंस भी आ चुका है। देखिए बीप भी कर रहा है। अभी चार्जिंग देख लेते हैं हम लोग, चार्जिंग का क्या हाल है। देखिए चार्जिंग ब्लिंक भी कर रहा है
और आप ऊपर एम्पियर भी देख सकते हैं, 9-10 एम्पियर में चार्ज हो रहा है क्योंकि बैटरी थोड़ा चार्ज है इसमें। तो बिल्कुल ओके है।